चैनल सुष्मिता's लाइफस्टाइल। मैं हूँ सुष्मिता। वैसे नवंबर जो है स्टार्ट होने वाली है और उसके साथ साथ सर्दी के मौसम भी आने वाली है। तो इस सर्दी के मौसम जो है बहुत ही डिफ़िकल्ट होती है बच्चों के लिए, क्योंकि इस टाइम बच्चों में बहुत ज़्यादा ठंड और कफ होने की बहुत आशंका होती है। नाक से पानी गिरते हैं, आँख से भी पानी गिरते हैं और हम मम्मियों को हो जाती है बहुत बड़ी परेशानी। क्या करना चाहिए? डॉक्टर के पास जाना चाहिए या फिर एंटीबायोटिक खिलाना चाहिए? ठीक है, हम लोग तो मतलब सोचते रहते हैं। कुछ दिन पहले मेरी बेटी को भी ठंड लग गई थी, उसके नाक से बहुत पानी गिर रहा था। उस टाइम मेरी सासू माँ ने मुझे कुछ होम रेमेडीज़ उपाय बताया। मुझे इसके बारे में पता नहीं था पहले से, तो जब मैंने उसको अप्लाई किया तो अच्छा फ़ायदा उससे मिला। कोल्ड कफ जो है वो एकदम ठीक हो गई है और इसलिए मैंने सोचा कि चलो आज आप लोगों के साथ एक वीडियो शेयर कर लेते हैं। इसके लिए सीज़न चेंज हो रहा है, इसकी वजह से जो है बच्चों को ठंड लगने की जो आशंका बहुत ज़्यादा रहती है, उसको कोल्ड कफ हो जाती है। आपके घर में जो है कुछ चीज़ जिससे आप इस जो कोल्ड कफ है बच्चों को इससे रिलीफ दे सकते हो। चाय जो है बच्चों के लिए मैंने बनाया था, मेरी बेटी को बहुत पसंद आया था, वो आप बना सकते हो और वो आप काढ़ा भी बोल सकते हो उसको। ठीक है, वो एक आयुर्वेदिक काढ़ा जैसे ही है। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मेरे इस चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। छोटे बच्चे हो या फिर बड़े बच्चे, जब उसको ठंड लग गई है या फिर उसको अगर ठंड ना लगे, उसके लिए क्या करना चाहिए? वो है हॉट ऑयल मसाज। मतलब जो गरम तेल है वो मसाज करना बहुत ज़रूरी है। आप जो मस्टर्ड ऑयल है वो मस्टर्ड ऑयल बहुत ही बेनिफिट्स होती है बच्चों के लिए। सुबह जब वो उठे उस टाइम या फिर रात को सोने से पहले और दोपहर को नहाने से पहले आप एक हॉट ऑयल मसाज मस्टर्ड ऑयल जो है वो आप मालिश कर सकते हो। बच्चों की हाथ, पैर, छाती पे, पीठ पे अच्छे से मसाज करना ज़रूरी है। तो पूरी सर्दी के मौसम ही आप जो है ये हॉट ऑयल मसाज आप करो तो इससे बहुत अच्छे फ़ायदे भी होगी। मतलब उसकी ठंड ना लगने के लिए भी बहुत फ़ायदे होगी और अगर ठंड लग भी गई है तो वो भी धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। तो बहुत ज़रूरी है हॉट ऑयल मसाज और वो भी मस्टर्ड ऑयल। आप इसमें जो लहसुन है वो डाल के भी दे सकते हो या फिर कलन जीरा जो होती है वो भी दे सकते हो। लेकिन मैंने सिर्फ जो है मस्टर्ड ऑयल और उसके साथ कलन जीरा डाल के जो है उसको गर्म किया था। ये तो कभी भी डायरेक्ट आप जो ऑयल है उसको गैस पे मत चढ़ाइए। एक डबल बॉयलर यूज़ कीजिए। मतलब जगह पे आप पानी गर्म कर लीजिए, फिर उसके बाद उसके ऊपर जो है जो कटोरी में आपने तेल और कलन जीरा लिया है उसको गर्म कर लीजिए। ठीक है, उससे जो है उसके जो गुण है वो भी नहीं चली जाएगी, वो भी रहेगी और उसके साथ साथ वो ज़्यादा गर्म भी नहीं होगी। ऐसे आप हॉट ऑयल मसाज बच्चों को 3 टाइम पूरे दिन में कर सकते हो। उससे बच्चों को बहुत अच्छा भी लगेगी और जो कोल्ड कफ से भी उसको अच्छे से रिलीफ आएगी। और जो इन्फेंट बेबी है, मतलब छोटी बच्ची है, उनके लिए तो बहुत ज़रूरी है ब्रेस्ट मिल्क, माँ की दूध। क्योंकि माँ के दूध में एक एंजाइम होती है जो बच्चों के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है और उसमें एक इम्यूनिटी जो है वो बूस्ट करते हैं और बीमारियों से लड़ने के लिए जो क्षमता वो तैयार करते हैं। तो ज़रूरी है आपके बच्चे को पूरी दिन में अच्छे से ब्रेस्ट मिल्क पिलाना है। अभी जो 2 साल की उम्र के बच्चे हैं उनके लिए क्या करना चाहिए? उनके लिए मैंने बताया था कि एक चाय मैं बताऊंगी, आप उसको आयुर्वेदिक काढ़ा भी बोल सकते हो। उसमें है अदरक, तेजपत्ता, इलायची, दालचीनी सब डाल के मैंने पानी को अच्छे से उबाल लिया है और उसके बाद उसको मैंने एक कटोरी में उसके पानी को थोड़ा ले लिया है और उसमें शहद मिला के मैंने बच्चों को जो है दिया है। ये अच्छी लगेगी क्योंकि उसमें शहद है तो शहद की मीठापन जो है वो उसको अच्छी लगेगी। और वैसे जो कुछ भी मैंने कहा है अदरक, तेजपत्ता, इलायची, दालचीनी, उसकी सारी जो चीज़ की जो गुण है वो उसमें जाएगी। तो ये जो काढ़ा या फिर चाय जो है
वो बच्चे के लिए बहुत बेनिफिट्स होती है। दिन में 2 बार आप दे सकते हो, सुबह या शाम की टाइम पे। ये शरीर के लिए भी बहुत अच्छी होगी, इम्यूनिटी भी इससे बूस्ट होती है। अगर ठंड लग गई है या फिर ठंड ना लगे, इसके लिए भी ये जो चाय है या फिर आयुर्वेदिक जो काढ़ा है वो बहुत ही फायदेमंद होती है। तो इसके साथ साथ आप जो विटामिन सी जो है जिस फ्रूट्स में या फिर सब्जी में वो खिलाइए, वो भी बहुत अच्छी होती है, क्योंकि वैसे भी वो विटामिन सी जो है खाने से इम्यूनिटी पावर जो है वो बहुत अच्छा होती है, इम्यून सिस्टम को ठीक करते हैं। मौसमी लेबू या फिर ऑरेंज जो है उसके रस जो है वो आप पिला सकते हो बच्चों को, वो बहुत अच्छी होती है। और 6 मंथ हो जाए तो उसके बाद जो है आप जो होम रेमेडीज मैंने बताया है वो अप्लाई कर सकते हो, लेकिन एकदम छोटी बच्ची मतलब न्यूबॉर्न बेबी को कभी भी ऐसा कुछ अप्लाई मत कीजिए। और जो मैंने काढ़ा या फिर जो चाय बताया है वो 1 साल के बाद जो बच्चे हैं, थोड़ा बड़े बच्चे, उनके लिए जो है वो चाय या फिर काढ़ा आप दे सकते हो। और अगर आप देख रहे हो फिर भी नहीं ठीक हो रहा है, फिर ज़्यादा जो कोल्ड कफ जो है ज़्यादा बढ़ गई है या फिर कभी बुखार भी आ रही है, तो आपको ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए डॉक्टर से। तो चलिए, आज का वीडियो हो सकता है आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि बच्चों में ऐसा होती है जब भी सीज़न चेंज होती है या फिर पॉल्यूशन की वजह से हो, तो बच्चों में ठंड लगने की जो आशंका बहुत ज़्यादा होती है और हम मम्मियों की हो जाती है बहुत परेशानी इसके कारण। और जो बच्चे खेलते हैं, दौड़ भाग करते हैं, लेकिन वो इसके कारण जो है एक जगह पे बैठते रहते हैं, वो हम लोगों को अच्छा नहीं लगती है। हम ऐसा सोचते हैं कि कुछ ऐसा करें जो जल्दी से वो ठीक हो जाए, और आपके घर में ही कुछ ऐसा चीज़ है जिससे अब बच्चों को कोल्ड कफ से जो हो आसानी से आप रिलीफ दे सकते हो। तो चलिए, आज का वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे इस चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब करने ना ही भूलिएगा। तो मैं फिर आऊँगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक अच्छे रहना, खुश रहना और बच्चों को ख्याल करते रहना।